हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं झंझारपुर और सुपौल को मिले एक नए गिफ्ट के बारे में कि क्या नया गिफ्ट है और यह गिफ्ट कैसा होने वाला है। दोस्तों, हम पूरी बात डिटेल्स के साथ करने वाले हैं। इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट देकर बताएं कि आपको रेलवे का यह गिफ्ट कैसा लगा। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, झंझारपुर, सुपौल और सहरसा को नई ट्रेन दी गई थी। झंझारपुर से दरभंगा के लिए नई पैसेंजर ट्रेन मिली है, तो वहीं सुपौल से सहरसा के लिए और सहरसा से बड़हारा कुटी के लिए नई पैसेंजर ट्रेन दी गई है। तो दोस्तों, इसी को लेकर रेलवे ने नोटिफिकेशन निकाली है और रेलवे ने बताया है कि उन्होंने ट्रेनों की जो नई पैसेंजर ट्रेनों की जो टाइमिंग है वो निकाल दी है। लेकिन दोस्तों, इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वह है सुपौल और सहरसा के पैसेंजर ट्रेनों की ही टाइमिंग निकाली गई है। झंझारपुर के बारे में रेलवे ने कहा है कि वो आने वाले कुछ दिनों में निकाल देगी। लेकिन दोस्तों, इसमें भी मीडिया रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि इसकी टाइमिंग क्या रहने वाली है और मुझे भी यही लगता है कि इसकी टाइमिंग यही होने वाली है। चलिए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको सुपौल की ट्रेन का नोटिफिकेशन आपको दिखाता हूँ, जिसमें आपको उसकी टाइमिंग समझाऊंगा। दोस्तों, ये नोटिफिकेशन है। इसे देखने के लिए आप सबसे पहले हम चलेंगे लेफ्ट साइड में 5550 सहरसा से जो सुपौल पैसेंजर आएगी, यानी सहरसा से जो सुपौल आएगी। दोस्तों, ये खुलेगी अब सहरसा से दिन के 13 बजे, यानी कि दिन के 1 बजे, और उसके बाद ये दिन पहुँचेगी सुपौल में 14:15, यानी 2:15 पर ये सुपौल पहुँच जाएगी। इसे सहरसा से सुपौल जाने में 1 घंटा 15 मिनट का टाइम लगने वाला है। हम चलते हैं अपने राइट साइड, यानी कि 5550 सुपौल से जो ट्रेन खुलेगी सहरसा के लिए पैसेंजर ट्रेन। दोस्तों, सुपौल से जो ट्रेन खुलेगी वह खुलेगी 11 बजे दिन में। 11 बजे ये खुलेगी सुबह में सुपौल से, और ये सहरसा पहुंच जाएगी 12:15 पर। और दोस्तों, ये भी 1 घंटा 15 मिनट का टाइम लेगी। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ झंझारपुर से जो दरभंगा के लिए नई पैसेंजर ट्रेन दी गई है उसका टाइमिंग क्या रहने वाला है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिन के करीब 11 बजे झंझारपुर से पैसेंजर ट्रेन खुलेगी, और दोस्तों ये करीब 1:20 पे दिन में दरभंगा पहुँचेगी। यह झंझारपुर से दरभंगा आने में करीब 1 घंटा यानी 2 घंटा 20 मिनट का टाइम लेने वाली है। दोस्तों, जब ये 1:20 वहाँ पर पहुँचेगी तो फिर उस 2 बजे फिर ये दरभंगा से खुलेगी झंझारपुर के लिए। दोस्तों, दरभंगा से ये 2 बजे खुलेगी और शाम के करीब 4:20 पे ये झंझारपुर पहुंचेगी, जो इसकी मीडिया रिपोर्ट्स में जो टाइमिंग गई है। दोस्तों, यही सारी अपडेट्स थी मुझे झंझारपुर और दरभंगा से रिलेटेड देनी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट देकर जरूर बताना। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।